इसके खाने के लिए तो कुछ लाया करो। वो खाता है? क्या खाता है? आप क्या खाती हो? या मिठू, ओए बातें करो मेरे साथ। बाहर आ जाओ। बाहर क्यों नहीं आ रहा? पता चल गया, हम तस्वीर बना रहे हो बड़ा। या मिठू, ओए चूड़ी खानी है? बाहर आ जाओ। बंद कर दे बस, इतने ठीक। बाहर आ जाओ। चूड़ी खानी है? अंदर खुद ही चल जाता है। ये मिठू मारता नहीं है। ओके ना, दिखाओ की कर रहे हैं।